नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं यूपी का एक ऐसा अनोखा गांव भी है जहां पर जाने के लिए आपको टिकट खरीदना होता है। जी हाँ, यूपी के गाजीपुर जिले में एक फुरपी नेचर विलेज के नाम से एक गांव है जहां पर जाने के लिए आपको 20 रुपए के टिकट खरीदना होता है और ये टिकट लेकर आप पूरा गांव घूम सकते हैं। और इस गांव की खास बात यह है कि यहाँ पे युवाओं के ऊपर खास ध्यान रखा गया है। यहाँ पे जाने वाले हर युवा को फ्री में जिम और लाइब्रेरी की सुविधा मिलती है और प्रतिदिन यहाँ पे 100 से 150 गरीब लोगों को खाना खिलाने की व्यवस्था भी है। तो ये जानकारी जानकर आपको कैसा लगा? कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।